और वहीं बात अगर मौसम की जाए तो उत्तराखंड में पहाड़ से लेकर मैदान तक का मौसम बदल चुका है। देहरादून, हरिद्वार में झमाझम बारिश देखने को मिल रही है। बद्रीनाथ में भी बरसे मेघ। मौसम विभाग ने यह जारी किया येलो अलर्ट। आपको बता दें, प्रदेश के 8 जिलों में आज भारी बारिश का अलर्ट है। और चलिए, इसी पर ज्यादा अपडेट के लिए हमारे साथ सोनू लगातार बने हुए हैं। सोनू, मौसम को लेकर क्या अपडेट मिल पा रही है? देखिए, मॉनसून की अभी एंट्री भी नहीं हुई है। हम देख रहे हैं कि मई के लास्ट दिनों में हम हैं और ऐसे में लगातार नौ तपे में भी बारिश का जो दौर है वो जारी है। 8 जिलों में आज भी भारी बारिश का अलर्ट है। देखिए, जो मौसम वैज्ञानिक है ऋषिका, उनका ये मानना है कि इस बार जो बारिश है वो औसतन ज्यादा होने वाली है और मानसून जो है वो समय से पहले ही दस्तक देने वाला है। उत्तराखंड की हम बात कर रहे हैं और अगर आप इन दिनों मौसम के मिजाज पर गौर करेंगे तो मैदानी क्षेत्रों से लेकर पर्वतीय क्षेत्रों तक, चारधाम यात्रा वाले मार्गों से लेकर देहरादून तक, देहरादून के अलावा हरिद्वार, उधम सिंह नगर और नैनीताल का जो कुछ इलाका है, यहाँ पर लगातार मौसम का मिजाज बदला बदला नजर आ रहा है। देहरादून की अगर आप बात करें तो एक रोज पहले झमाझम बारिश देखने को मिली। आज फिर मौसम विज्ञान केंद्र ने 8 जनपदों के लिए अलर्ट जारी किया है, येलो अलर्ट जारी किया है। आज भी बारिश की संभावना जताई है और जब जब बारिश की संभावना व्यक्त की जाती है तो उस दौरान मौसम विज्ञान केंद्र की तरफ से खास तौर से चारधाम यात्रा करने वाले तीर्थ यात्रियों के लिए एक एडवाइजरी भी जारी की जाती है। तो एडवाइजरी ये जारी की गई है कि जिस दौरान जिस क्षेत्र में मौसम का मिजाज बदलेगा उस समय सावधानी बरतें, एहतियात बरतें और सुरक्षित स्थान पर ठहर जाएं और जैसे ही मौसम साथ देता है उसके बाद फिर अपनी यात्रा को आगे बढ़ाएं। सरकार के स्तर से भी लगातार ये अपील की जाती रही है और अब अपील की भी जा रही है ताकि जो भी बाहरी क्षेत्रों से उत्तराखंड चारधाम यात्रा करने आए हैं या फिर यहाँ घूमने के लिए पर्यटक के रूप में यहाँ लोग पहुंचे हैं, वो सुरक्षित अच्छा अनुभव लेकर वापस लौटें। बिल्कुल सोनू, और कोशिश यही की जा रही है कि जो भी वहां पर आ रहा है, हालांकि विभाग की ओर से लगातार ये कहा जा रहा है कि अगर उत्तराखंड आप आ रहे हैं तो मौसम का अपडेट लेकर ही वहां पर पहुंचे। हालांकि फिलहाल तमाम जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका।